एबीपी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर में सृष्टि लघुचाप प्रभाव में राज्य में आहरी 48 घंटा वर्षा लगी राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होगा आकलन करिपाग विभाग स्थान में अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही येलो वार्निंग जारी केउ जिला को केते मात्रा विपद रही से नहीं संपूर्ण जाना किंतु ता पूर्व वीडियो को गोटे लाइक करूँ सांग सहित बहु मात्रा शेयर करूँ और आपड़ जदि आम चैनल नुआ कर प्रथम कर आम चैनल देखुथिबे ताहले एबी हम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को दबी ऑन नोटिफिकेशन को ऑन करी रखंतु जा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी लेटेस्ट पाणीपाग सटीक सूचना हम चैनल माध्यम रे सर्वप्रथमे देखि पारिबे। तेबे देरी न करी चलतु वर्तमान खबर उपरे नजर पकेबा। तेबे जहाँ सूचना मिलुछि बंगोपसागर रे सृष्टि लघुचाप प्रभाव रे राज्य रे आहरी 48 घंटा वर्षा लागि रहिबो। राज्य रे विभिन्न जिल्ला रे प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबानी आकलन करछि पाणीपाग विभाग। किछि स्थान रे अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछि। उत्तर ओडिसा रे प्रबल वर्षा संभावना कही आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आज अर्थात सोमवार मयूरभंज में भीषण वर्षार संभावना को दृष्टि रखी रेड अलर्ट जारी राज्यर गोटे जिला अर्थात मयूरभंज को रेड अलर्ट जारी सेहीपरि केन्दुझर बालेश्वर और सुंदरगढ़ में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी प्रबल वर्षा नहीं 11 जिला को येलो अलर्ट जारी आज दुईटी जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी दुई जिला सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। गत 24 घंटा बालेश्वर भोगराई रे सर्वाधिक 125 मिमी वर्षा रेकर्ड करा जायछि। एने सूचना दैछन्ति आंचलिक पाणीपाग विभाग निर्देशिका मनोरमा महांती। पाणीपाग विभाग सूचना आसंता 48 घंटा जाए उत्तर ओडिशा रे होई पारे प्रबल वर्षा। बास यह थिला वर्तमान एक गुरुत्वपूर्ण अपडेट। एमिति लेटेस्ट अपडेट जानिबा पई हम चैनल सहित जोड़ी होई रहंतु।